Very warm good evening, my lovely kids. This is Dr. Vani, and on behalf of Vedanta Biotonic, I welcome you all to the AIIMS previous year question paper that we are going to be doing right now, right here. This is going to be AIIMS paper. Parso humne NT ka paper kiya tha, aaj AIIMS, and in the next week, I'm going to be doing BHU, JIPMER, AIIMS, AFMC, and the NEET paper, yes. So, hello everyone. How are you doing? Chaliye, take out your OMRs and let's get started with the All India Institute of Medical Sciences New Delhi ka paper, previous year uska discussion. This year AIIMS has become one, 2020 mein hi ho gaya tha with NEET, so it's very important ki hum ye sare previous year papers kare. The more the previous year papers, the more the mock test, the better our result is going to be. Yes, chaliye. So let's get started with the AIIMS previous year question paper. Yes, what is coming this entire week, which is coming starting from Monday, is going to be super amazing. Sabse pehle, as a token of gratitude for all of you, I'm giving you a golden opportunity. You, how well do you know your country? Yes, there are going to be quiz on culture, on democracy, on very important geography, on very important biodiversity, on sports persons, on awards of our country. Yes, so how well do you know your country? Do you know all the states? Do you know all the union territories? Do you know everything about India's history, India's civics, India's geography, Indian economy, Indian culture, Indian heritage, Indian tradition? Do you know everything? How well do you know India? Republic Day special mentee quiz. And the winner, जिसको अपने देश के बारे में सब कुछ पता होगा, I will make sure that you get the free crash course. 340 hours of live free learning. A small token of appreciation from Vedantu's side. Small, very small token of appreciation from our side. Jo bachcha winner hoga, winner number one, only one of this mentee. Yes, only one winner of this mentee. Yes, we'll be getting the free crash course. 26 Jan ko 5 p.m. aapko mujhe milna padega live. Is that fine? Top 10 nahi, one. Baakiyon ko agar main meri taraf se main kuch off de saki, kuch apni classes mein enter karwa saki, that's a different thing, but at least one, right? And what is Mowgli talking? NCERT se paper bana hai, that means क्लास 12 के बच्चों के लिए एनसीईआरटी के लाइन को क्वेश्चंस में कन्वर्ट करने का काम वी बायोटॉनिक स्टार्ट करने वाला है. इज़न्ट दैट वाव? यस, थैंक्स रॉबर्ट गेवर. तो एनसीईआरटी की लाइंस को किसको, एनसीईआरटी की लाइंस को कन्वर्ट करने का काम शुरू होने वाला है. बिल्कुल लैग नहीं है बेटू. आस्क मी एनीथिंग. आपने इतने सवाल पूछ डाले. मैम मॉक टेस्ट पेपर में स्कोर कैसे इंप्रूव करें, मैम फिजिक्स के मॉक टेस्ट पेपर में स्कोर कैसे इंप्रूव करें, मैम केमिस्ट्री में क्या करें, मैम बॉटनी भी क्या, इतने सवाल कि मेरा तो मतलब एक 500 स्लाइड्स बन चुकी है. इतने सवाल. सो आपके सारे ताकि हमारा बिल्कुल टाइम मत वेस्ट हो, एक मिनट भी वेस्ट नहीं होना चाहिए आपका. आस्क मी एनीथिंग के सारे डाउट्स जो मैंने 1575 गूगल फॉर्म्स आए मेरे पास, 1575 फॉर्म्स, 1575 गूगल फॉर्म्स, उन सबको कलेक्ट किया. Ask me anything, right? कल हम study with me करने वाले हैं PCB का, और Sunday को study with me होगा 3 hours का, आपके main test जैसा. Done, done, done. कल सुबह All India NEET test series, full syllabus. बेटा कब दोगे? जागो. अब नहीं जागे तो कब जागोगे? Mock test paper दे दो. How do you start NEET preparation after gate 10? Tomorrow 5 p.m. कल के स्टडी विद मी का सिलेबस देख लीजिए. एनिमल किंगडम, मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स, वर्क एनर्जी पावर, सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स एंड रोटेशनल मोशन, पीरियोडिसिटी, केमिकल बॉन्डिंग. राइट, कल के स्टडी विद मी के टॉपिक्स आपने कॉपी कर लिए. कल शाम को 9 p.m. इस टाइप पे मैं आपको क्वेश्चंस कराने वाली हूँ स्टडी विद मी. इज दैट क्लियर? थैंक्स एलिंगॉन. एलिंगॉन इज सेइंग यू लुक लाइक फ्रेंच मैडम. आई डोंट वॉन्ट टू लुक लाइक फ्रेंच. आई एम वेरी इंडियन. येस, आई वॉन्ट टू लुक लाइक भारतीय. Am I looking Indian? Right? French लोगों के बाल काले नहीं होते, आंखें काली नहीं होती. मेरी आंखें काली हैं और मेरे बाल. सेनोरा वानी नहीं बनना चाहती हूँ मैं. सेनोरा वानी यानी मैं तुम्हारी धुलाई होनी है बस, सेनोरा. Right? मैं बहुत भारतीय लगना चाहती हूँ. I hope I am looking very much Indian. Yes?
मचा रखा है भाई इस कोर्ट ने. यस चलिए स्टडी विद मी. अलग मतलब यार कमेंट पढ़ लो अलग बच्चे. यस चलिए ठीक होंगे गाइस. मेक श्योर दैट यू आर लाइकिंग शेयरिंग सब्सक्राइबिंग रिंगिंग द बेल आइकन. ऑल ऑफ यू हैव यू डन दैट. शुद्ध इंडियन परफेक्टो है ना. ह्यूमन इज प्रैक्टिस. बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट राइट. अच्छा पहले पांच कन्याओं को, क्योंकि लड़के तो ये नहीं पहन सकते, टॉप करना पड़ेगा इंडिया वाला. यस कोट फ्रॉम माई साइड, विच एवर वन यू वॉन्ट फ्रॉम माई साइड. डन. पर पढ़ना पड़ेगा. नाइस हो आ जाओ. लाइक शेयर सब्सक्राइब दिखा पाड़ूंगी बाय. और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो बच्चों. कुछ समझ जाओ, सीख जाओ, बन जाओ, ऐसे बन जाओ. देखो यस आपकी ऐसी फोटोज डालेंगे कितना अगले साल फील आएगा यार. कितनी आपको फील आएगी उससे ज्यादा कितनी फील मुझे आएगी यार कि ये मेरे बच्चे हैं राइट. जस्सी रोज आता है एमबीबीएस फर्स्ट ईयर जा रहा है धूले, उसके मम्मी पापा का फोन आता है, उनसे बात होती है, कितनी फील आती है यार. एंड गाइस ये देख लो आपके लिए मतलब इतनी मेहनत कर रहे हैं सीरीज पे सीरीज, हर एक लाइन से एनसीईआरटी के क्वेश्चंस आते हैं. वी आर गोइंग टू बी मेकिंग देम फॉर यू. आपने आज का हमारा कम्युनिटी पेज देखा? नहीं देखा तो अभी दिखाती हूँ. ये देखो बाय द वे ये बड़ा मत, ये अच्छा लगा. ऑक्सीजन हीमोग्लोबिन लव है हमारा, कार्बन मोनोऑक्साइड ये अलग है. यस Showing more affinity. कितने times more affinity होती है? Thanks, Prerana. But ये काम की चीज नहीं है, ये रहने दो. काम की चीज नहीं है ना तो तुम्हारा बहुत मन लगता है एकदम ही चलती है क्लास में. ये रहा full 11th revised हो जाएगी आपकी. I will make sure in 20 days और 35-40 pages के notes मिलेंगे. बस हो जाएगा मेरे बच्चों. 30-35 पेज से ज्यादा के notes नहीं मिलेंगे. खत्म. 35-40 पेजेस के नोट्स में मैं आपको फुल 11th रिवाइज करा दूंगी. आई विल मेक श्योर कि मैं आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड करूं. आई विल मेक श्योर आप हैंडमेड नोट्स इन क्लास लीजिए. एनिमल किंगडम से शुरू करवा रही हूं मैं. और एनिमल किंगडम पता है आपको याद ही नहीं रहता. एनिमल किंगडम के बाद जाऊंगी प्लांट किंगडम पे, बिल्कुल याद नहीं रहता है ना. कंफ्यूज, अलग कंफ्यूज. एनिमल किंगडम 100 बार कर लिया याद. मैं आपको वन पेज में एनिमल किंगडम लिखवा दूंगी. वन पेज A4 साइज का पेज लेके बैठो. यस सो फ्रॉम मंडे सी दिस वन पेज नोट्स फॉर एवरी चैप्टर. पता है आपको एक पेज एनिमल किंगडम, एक पेज प्लांट किंगडम, फुल रिवाइज. मिनरल न्यूट्रिशन, वाटर, प्लांट्स, वोट सारे चैप्टर करवा दूंगी बेटा. A to Z ऑल चैप्टर्स वी आर गोइंग टू डू ईच एंड एवरी. और ये सुबह 12th के लिए 9 AM. और शाम को तो एमसीक्यू चलेंगे ऑन द हाउस. एमसीक्यू करने रोज करने रोज करने रोज करने. जिसने एमसीक्यू नहीं की उसकी अभी तक तैयारी शुरू नहीं हुई. कब करोगे एमसीक्यूज राइट. और सबसे एक इंपॉर्टेंट चीज बता दूं बेटा, जो हमारा क्रैश कोर्स है ना, ये जो नीट प्लस क्रैश कोर्स है. और बेटा जिनको सिर्फ क्रैश कोर्स लेना है, मेरे पास इतने मैसेज आ गए, 2 करोड़ मैसेज आ गए. जिनको सिर्फ क्रैश कोर्स लेना है टेंशन मत लो. 24th से मैं एक ऑफर लेके आ रही हूँ आपके क्रैश कोर्स के लिए, बहुत अमेजिंग. बट बेटा कोशिश करो कि नीट और सीबीएसई के क्रैश कोर्स को कंबाइंड ले लो यार. 28th से मैं सिर्फ नया क्रैश कोर्स भी शुरू कर रही हूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि इतनी क्वेरीज आ गई राइट. बिकॉज बोर्ड एग्जाम में भी तो अच्छा करना है. आप एक सिंपल सा मैथमेटिकल लॉजिक देखो. एक कोर्स दे रही हूं मैं आपको, और लेना नहीं लेना आपकी मर्जी. आप सुनो पहले, देखो. बिकॉज अगर आपको कमी लग रही है अपनी पढ़ाई में, यू नीड हेल्प. एक कोर्स में मैं आपको 227 सेशंस दे रही हूं. 227 सेशन, 227 नहीं है ये, 227 सेशन है. 120 क्लासेस नीट की, 107 क्लास आपको दे रही हूं सीबीएसई की. 227 सेशंस, 1.5 घंटे की. वैसे तो क्लासेस 1.5 to 2 hours होती है. अगर मैं 1.5 hour भी लेती हूँ, 340 hours. डिस्काउंटेड प्राइस इज दिस मच, 1300 rupees पर मंथ टिल जुलाई. क्योंकि आपका एग्जाम अगर जुलाई में होगा, टिल जुलाई यू आर गोइंग टू गेट टेस्ट सपोर्ट 24/7, डाउट सपोर्ट 24/7. डोंट मिस दिस. बस आप कोड याद रखिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, VDNEET21. भाग के चलिए एमसीक्यू की तरफ राइट तारा. चलिए फटाफट एमसीक्यू की तरफ देखते हैं आज एम्स के क्वेश्चन में आप लोग कितना मचाते हैं. चलिए 3323736 3323736. चलिए थैंक्स बोयो आयुषी.
या गाइस ऐसे menti.com की एक विंडो खोलिए 3323736 क्या कोड है मुझे बताइए 3323736 एंड से जॉइन खत्म इतना ही करना होगा दैट्स ऑल दैट यू हैव टू डू ड्रैगन आई डू जी मैं आज तुम हाउलिंग फायर यस सो देयर इट इज दैट्स ऑल दैट यू हैव टू डू चलिए फुल स्क्रीन कर ले देयर वी गो 3323736 स्पीड अप एंड गाइस हु इज गोना मार्क योर अटेंडेंस इन द क्लास कौन अटेंडेंस मार्क करेगा चलिए थोड़ी सी स्पीड बढ़ाइए चलिए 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 Awesome, you guys. You guys are the best in the country. Let me tell you, full hearts for you. Yeah, really. Yes, the best in the country. My pride, extreme joy and pride, Biotonians. So much attachment with you guys. You know, so much pride with all of you. So much pride. And that's like my, you know, you guys are like my heart, yeah. Family. Yes. Joined. Chali. So starting in 5, 4, 3, 2. Tomorrow's your exam. Do well. Chali. Sidzo Silomates and Entiro Silomates. Animal Kingdom, which you're going to start on Monday with me at 5 p.m. सिज्जो एंटीरो एंटीरो होता है गट सिज्जो होता है टीयर करके बना है सीलोम अगर फटके बनी है सिज्जो सिलोमेट सीलोम अगर गट से बनी है एंटीरो सिलोमेट यस एवरीबडी थान्या दिव्या एब्सोल्यूटली दिव्या चलिए वानियंस तनिषा पाठक चलिए मरियम भवानी शंकर बताओ बताओ सिज्जो एंड एंटीरो और सिलोमेट्स इनवर्टिब्रेट्स टू सिलोमेट्स और इकाइनोडर्म्स ओनली यस दिव्या True silomates. Absolutely. Silom hai inke paas. Agar gut se bana hai, entero silomate, fatke bana hai, sidzo silomate, Ames ka question hai. Main aapko aur maine full syllabus padhana shuru kar diya. Wo tuchu puchu test nahi lenge chapter wise. Lete rahenge wo subah. Shaam ko full syllabus karne. Cestoda are distinguished from other flatworms by the absence of what? Cestoda. Aur baaki flatworms mein kya difference hai? सेस्टोडा और बाकी प्लेटफॉर्म्स में क्या डिफरेंस है डाइजेस्टिव सिस्टम नर्वस सिस्टम सेस्टोडा डिस्ट्रीब्यूशन फ्रॉम अदर प्लेटफॉर्म्स बाय द एब्सेंस ऑफ एब्सेंस Parasites do not have a digestive system because they already have digested one. Yes? Thanks, Amisha. Purnima, Vaishnavi, question number 3. Which of the following is referred to as living fossil? Which hasn't changed for so many years. Apart from this cycus, agar ye nahi hai, king crab. ABCD mein se king crab kaun hai? Who is king crab? Out of ABCD, batao. ABCD, who's king crab? Time is up.
ऐसे एग्जाम में आएगा जितना साकोटिप्स डाफनिया लिम्यूलस लिम्यूलस लिम्यूलस. ओके नो मोर हिंटिंग. You guys are going to do well on your own. Next question on your screens, please. Question number 4 of 30 questions, AIIMS questions. The small projections present on the surface of pineapple fruit represent what? Stamen hai, persistent style hai, calyx hai ya bract hai? Persistent bracts hai, persistent style hai, stamen hai ya calyx hai? Batao. क्या है परसिस्टेंट? 10 मोर सेकेंड्स. वेल डन ब्रैक्स. राइट इट हैज परसिस्टेंट ब्रैक्स. एरर कॉपी कौन खोलेगा? राकेश द्विवेदी, तुरान्या, आराधना, अंकिता, तनीषा, प्रियांग. राइट संडे को हम फुल पेपर कर रहे हैं. कल मैं पीसीबी का प्रैक्टिस विद मी करा रही हूं. अब मेरा मन कर रहा है क्या करूं, मर जाऊं? कितना पढ़ाऊं? सुबह परसों से मंडे से एनसीईआरटी करा रही हूं. 11th का फुल रिवीजन 20 डेज में करा रही हूं. शाम को 9 बजे एमसीक्यू करा रही हूं. कल पीसीबी का प्रैक्टिस विद मी करा रही हूं. वो मीम नहीं चल रहा है, क्या करूं? यस डन. Is that clear everyone? कल 10th के बच्चे मेरे पीछे पड़े हुए आते हैं. हम 9th में, हम 5th में, हम 4th में, हम 3rd में, हम zygote हैं. Yes. अब पढ़ो बैठकर. और परसों से मंडे से मैं एनसीईआरटी स्टार्ट करने वाली हूं. लाइन के क्वेश्चंस बनाऊंगी. मैं ह्यूमन रिप्रोडक्शन से स्टार्ट कर रही हूं. फुल 12th करवा दूंगी 10 दिन में. फुल 12th एक एक लाइन के क्वेश्चन बना देंगे. डन. चले अगला सवाल पे चलिए. क्वेश्चन नंबर 5 ऑफ 30. स्पीड बढ़ा लो थोड़ी सी ना लाइको. Four seconds. Fifth cavity. Pith. Cavity किस में होगी? Dracaena में. कहां से हो जाएगी? Z basal anthus. Cucurbita. Pith बीच में. Cavity cucurbita की stem hollow होती है बीच से. Right Amisha? We have to clear neat. Pith cavity. Sixth. चलिए. In Rafflesia arnoldi, world's largest flower. Let me give you a hint. It stinks. Crow, bat, elephant तो मसल देगा उसको. हमने पहले भी किया हुआ है. Carry on flies. बताइए. चलिए वाह. इट स्मेल्स शिटी. बैट्स डोंट डू. बैट्स आर फ्रूगी वर्स. दे यूजुअली ईट फ्रूट्स. दे डोंट डू इट हियर. बैट्स आर फ्रूगी वर्स. कैरी ऑन फ्लाइज. इट स्मेल्स शिटी. दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई टोल्ड यू. इट स्मेल्स रियली बैड. स्टिंक्स. अमॉर्फोफैलस एंड राफ्लेशिया आर्नल्डी. मैम ने बोला. नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ी सी स्पीड बढ़ाइए. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज ट्रू. सच का सामना करो. वेसल्स आर यूनिसेलुलर विद नैरो ल्यूमेन. वेसल्स आर मल्टीसेलुलर विद वाइड ल्यूमेन. ट्रेकिंस आर यूनिसेलुलर एंड विद वाइड ल्यूमेन. मल्टीसेलुलर विद नैरो ल्यूमेन. चलिए स्क्रीन के सामने देखिए विदाउट एनी डिस्टर्बेंस करिए. Which of the following statements are true? Right, vessels multicellular होते हैं, lumen wide होता है, that is why they are present in angiosperms.
Yes, exactly, Devanjan. Devanjan कह रहे हैं मैम की कोई फीलिंग्स नहीं, हमारी फीलिंग्स हमारी, लिटरली यार इससे ज्यादा मतलब अब लिमिट हो गया यार, इससे ज्यादा वी बायोटॉनिक नहीं कर सकता अब आपके लिए, कितना पढ़ाएगा अब तो आपके बॉल, बॉल इज इन योर कोर्ट, और अपना बेवकूफ बनाना बंद करो, अभी पढ़ाई शुरू कर दो। कल सुबह ऑल इंडिया टेस्ट है, फुल सिलेबस, नहीं आओगे अब नहीं करोगे तो कब करोगे, 1 जुलाई को शुरू करोगे टेस्ट देना, है ना? एम्स का पेपर मैं 2 जुलाई को सॉल्व करूंगी, कितना बेवकूफ बनाओगे अपने माँ बाप का, अपना सही कहा, कितना बेवकूफ बनाओगे, 1-2 साल से बेवकूफ बनाते आ रहे हो, अभी जाकर उसमें आप रिमाइंडर डालो, कितना और बेवकूफ बनाओगे यार, अब तो पेपर कब सॉल्व करोगे, मॉक टेस्ट पेपर। चलिए क्वेश्चन नंबर 8, नो वरी शहनाज अंसारी, हावर्शियन कैनाल इन द बोन ऑफ मैमल्स आर कनेक्टेड बाय स्मॉल ब्लड वेसल्स कॉल्ड, हावर्शियन कैनाल्स आर कनेक्टेड बाय स्मॉल ब्लड वेसल्स, जो ट्रांसवर्स ब्लड वेसल्स होते हैं, कौन होते हैं, कौन होते हैं बताइए, इतना इजी क्वेश्चन है, वॉक्समैन कैनाल। सो अगर ये हावर्शियन कैनाल है, लॉन्जिट्यूडिनल ये हावर्शियन है, तो ट्रांसवर्स कौन होगा आपका, वॉक्समैन कैनाल, ऑस्टियोमेन कौन होगा, वॉक्समैन कैनाल, डन। और बहुत हो गया यार टाइम पास, छोड़ दो अभी, कितना टाइम पास करोगे, कब तक टाइम पास करोगे, फिर अगले फिर मुंह लटका के बैठना पड़ेगा, राइट? अब तो बेटा डू और डाई, जान लगा दो या जाने दो, यस और नो, बायटोनियंस आर यू विद मी, यस, अब नहीं छोड़ेंगे यार, अगले साल हमें सीट लानी है, डन, कोई बहाना नहीं चलेगा, कोई तबीयत खराब नहीं होगी, कुछ नहीं होगा, अब मॉक टेस्ट पेपर, यार 25 हफ्ते बचे हैं, 25 वीक्स, हफ्ते 10 दिन में डेट्स आ जाएंगे आपके पेपरों की, मॉक टेस्ट पेपर देना है, वी बायोटॉनिक पे आपका रोज एक फुल सिलेबस मॉक टेस्ट पेपर होगा, और आपने मॉक टेस्ट पेपर देना है, ये मैं किसके लिए ले रही हूं, अपने लिए, मैंने देना नीट का एग्जाम, पेपर सिलेबस खत्म हो ना खत्म हो कोई फर्क नहीं पड़ता, पेपर देना है, सिलेबस कभी खत्म नहीं होगा, ड्रॉपर्स को पता है, ड्रीमर्स को पता है, सिलेबस तो अगले जन्म में भी खत्म नहीं होगा। चलो अगला सवाल, स्पीड अप, स्पीड बढ़ाइए, चलिए अगले सवाल मेरे बच्चों, चलो ऑल इंडिया नीट टेस्ट कल सुबह 9 बजे है, क्वेश्चन नंबर 9 of 30, इफ अ बायोकेमिकल एनालिसिस ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया हैज टू बी डन, बेस्ट प्रोसीजर क्या है उसका एनालिसिस करने के लिए, माइटोकॉन्ड्रिया का बायोकेमिकल एनालिसिस करना है, लार्ज नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया, प्लाज्मोलाइज द सेल, फिल्टर आउट द मिक्सचर, डेबरी निकालो, ग्राइंड द सेल मोर्टार पेसर में, फिल्टर आउट द मिक्सचर, टेक द डेबरी, सब्जेक्ट सेल टू फ्रैक्शन, सेंट्रीफ्यूज करिए, और कोई टाइम पास नहीं करना, सेंट्रीफ्यूज, सब्जेक्ट सेल टू सेल फ्रैक्शन, सेंट्रीफ्यूज, बेटा ग्राइंड ग्राइंड करते थे जब सेंट्रीफ्यूगेशन नहीं था, पुराना मोर्टार पेसल फिर छानो, सेंट्रीफ्यूज करो, डेंसिटी के हिसाब से सेपरेट कर लो, खत्म कहानी, यस और नो, सेंट्रीफ्यूगेशन करिए, डेंसिटी के हिसाब से सेपरेट कर लीजिए, आज अगर कुछ होगा, आज आप बैलगाड़ी लोगे कि गाड़ी लोगे बताओ, मोर्टार पेसल तो तब, राइट? सो यू हैव टू अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूज इट एंड सेपरेट इट अकॉर्डिंग टू द डेंसिटी, राइट, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी। चलिए क्वेश्चन नंबर 10, नो टाइम पास, प्योर स्टडीज, करेक्ट स्टेटमेंट बताइए, बिल्कुल टाइम पास नहीं करना, सिर्फ पढ़ाई की बातें करिए, पढ़ाई करिए, ऑल प्रोटीन्स आर 20 अमीनो एसिड्स, बोथ एंड ऑफ प्रोटीन्स आर सिमिलर अमीनो एसिड, ऑल प्रोटीन्स आर सॉल्युबल, प्रोटीन्स आर फॉर्मड बाय पेप्टाइड बॉन्ड्स, करेक्ट स्टेटमेंट बताइए, चलिए सोचिए, प्री बोर्ड्स के लिए राकेश आई एम डूइंग समथिंग बेटा, ये जो मैं आपको एक एक चैप्टर के नोट्स कराऊंगी, सारी थियोरी कराऊंगी, टेंशन ना लो आप, तो ये प्री बोर्ड्स के लिए कराऊंगी, चलिए वेरी गुड, प्रोटीन्स आर फॉर्मड बाय पेप्टाइड बॉन्ड, ऑल प्रोटीन ऑफ 20 अमीनो एसिड, नो, यस, बोथ एंड्स के से एक में अमीनो एक में एसिड,
सारे सॉल्युबल नहीं होते. चलो क्वेश्चन नंबर 11. बायोलॉजिकल क्लॉक मेजर्स द लेंथ एट ईच नाइट बाय व्हाट? सर्कैडियन रिदम, बायोलॉजिकल क्लॉक, यू नो मैं आपको उससे ओके आई विल नॉट गिव यू हिंट्स. रेट एट व्हिच अ काइंड ऑफ फोटोग्राम इज वन काइंड ऑफ फोटोक्रोम इज कन्वर्टेड टू अनदर. रिलेटिव अमाउंट ऑफ रेड एब्जॉर्बिंग फार रेड एब्जॉर्बिंग फाइटोक्रोम, अमाउंट ऑफ फार रेड एब्जॉर्बिंग फाइटोक्रोम एट डस्क, रिलेटिव अमाउंट ऑफ रेड एब्जॉर्बिंग फार रेड एब्जॉर्बिंग फाइटोक्रोम एट डॉन. एम्स का क्वेश्चन है, थोड़ा बहुत गड़बड़ तो होगा ही. वाओ, द बायोलॉजिकल क्लॉक मेजर्स द लेंथ एट ईच नाइट बाय रिलेटिव अमाउंट ऑफ रेड एब्जॉर्बिंग फार रेड एब्जॉर्बिंग फाइटोक्रोम एट डॉन. द अमाउंट ऑफ मेलाटोनिन सिक्रीशन डिक्रीजेस ड्यूरिंग द डे, द अमाउंट ऑफ मेलाटोनिन सिक्रीशन इंक्रीजेस ड्यूरिंग द नाइट. Right, which is right here, the pineal gland, which causes the which is the reason for circadian rhythm, which is also referred to as a diurnal sleep-wake cycle. Right, everyone. Question number 12 of 20. Speed up. A colorblind man marries with a daughter of a colorblind father. Very nice. The generation will be. I think humne ye solve kiya tha when we were doing genetics ke MCQs few days back. परसों ही मैंने आपको जेनेटिक्स के एमसीक्यूज कराए थे ना लायको. एक मम्मी पापा का टेलीग्राम ग्रुप बनाओ, मैं तुम्हारी कंप्लेन करना शुरू करूं, उस डंडे पड़ने अभी. Half sons will be colorblind. Colorblind man marries a daughter of a colorblind father. So daughter of a colorblind father is going to be this. And colorblind man is going to be this. So the overall it's going to be like this. So half the sons are going to be colorblind. Is that clear? Yes, so everyone and guys, attendance कौन mark करेगा? Yes, so चलिए. Come on, everyone, mark your attendance. Let's move on to the next question on your screens, please. Question number 13. 13th question आपकी screens पे. अरे बायोलिस्टिक जीन गन क्या काम है इसका? टंगस्टन पार्टिकल क्या करेंगे आप कोट करके? बायोलिस्टिक जीन गन क्या काम है जी? बायोलिस्टिक जीन गन का कौन बताएगा? हाउ मेनी ऑफ यू पार्ट ऑफ बी बायोटॉनिक राइट नाउ? डिसआर्मिंग पैथोजन वेक्टर्स को डिसआर्म करना, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ प्लांट सेल्स, constructing recombinant DNA by joining with vectors, DNA fingerprinting करना. Biolistic or gene gun is suitable for transformation of a plant cell. एक plant cell को transform करना, क्योंकि through this you are inserting the foreign gene inside. Right? Please think before you ink. Don't make mistakes. Learn to solve MCQs. The biggest problem is negative marks, जो कि एक दिन में नहीं ठीक होगा. अगर आप negative marks कर रहे हैं, अगर आप कोई problem कर रहे हैं, अगर आप सही से answer नहीं कर रहे मेरे चुनमुनो gangsters, तो आप answer मत कीजिए, गलत मत जवाब दीजिए. Right, बांसी राजगुरु, well done. Select the correct statement about biodiversity. Biodiversity के बारे में correct statement मुझे बताइए. The desert area of Rajasthan and Gujarat have very high level of biodiversity. Large scale planting of BT, Bacillus thuringiensis, has no effect, adverse effect. Western Ghats have very high degree species richness and endemism. Correct statement. Conservation of biodiversity is just a fad. Just time pass. Fad. ये क्वेश्चन हमने पहले किया हुआ है, एम्स का क्वेश्चन है, वी हैव डन इट. मैंने आपको प्रॉमिस किया 30 से 40 हजार क्वेश्चंस कराऊंगी, इन सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको एग्जाम में आते होंगे.
वेस्टर्न घाट्स, ईस्टर्न हिमालयस, आज सुबह हमने बायोडाइवर्सिटी की क्लास लगाई है नालायकों, यस और नो? क्लास लगाइए सुबह बायोडाइवर्सिटी की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 15 लीजिए। विच ऑफ द फॉलोइंग, अरे यार कार्बन 14 डेटिंग नहीं है लेकिन, क्वेश्चंस बचे हैं सिर्फ और सिर्फ। विच ऑफ द फॉलोइंग इज रिलेटिवली मोस्ट एक्यूरेट मेथड फॉर डेटिंग फॉसिल्स, मोस्ट एक्यूरेट मेथड। गुड, थैंक गॉड। ईएसआर, इसको अपने दिमाग में बिठा लो, यस एकदम इंटरनलाइज कर लो इस ट्रूथ को। ईएसआर, इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस मेथड, वेरी गुड ईरम परवीन। अगला सवाल चले, क्वेश्चन नंबर 16 आपकी स्क्रीन पे आया बेटा। एक साल से देख लो वी बायोटॉनिक पे कितनी क्लासें कैंसिल हुई है, कितनी क्लासेस में मजाक मस्ती हुई है ना, कितनी क्लासेस में बहुत मस्ती हुई है, ही हुआ है, कितनी क्लासेस कैंसिल हुई है, कितने छुट्टी के दिन छुट्टी ली गई है कि यार आज तो टीचर नहीं आएगा, आज तो ही करेंगे, हे करेंगे, हु करेंगे, है ना। और कितनी क्लासेस में हमने पढ़ाई करी है, और उस हिसाब से थोड़े सिंसियर हो जाओ और पढ़ाई कर लो नालायक हो। चलो आज सुबह पढ़ाया है 5 बजे। थिक वॉल्स, नो इंटरसेलुलर स्पेसेस, लार्ज नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट, बंडल शीट सेल्स, राइट हो? बी, नो मिस्टेक्स। चले कल संडे के दिन भी कोई छुट्टी नहीं, 2 से 5 आप टेस्ट दोगे, शाम को हम आस्क मी एनीथिंग करेंगे, संडे का आस्क मी एनीथिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, 2 से 5 आप लोग टेस्ट दोगे, 5 बजे हम आस्क मी एनीथिंग करेंगे, ठीक है जी। चलिए 17th, एंटीबायोटिक्स बैक्टीरिया पे क्यों काम करते हैं? बाकी किसी पे, वायरस पे क्यों काम नहीं करते? बैक्टीरियोस्टैटिक होते हैं, बैक्टीरियोसाइडल होते हैं, बताइए। वायरसेस शो मेटाबॉलिज्म ऑफ देयर ओन, कहां से वायरस तो मेटाबॉलिज्म करते ही है। वायरसेस आर टू स्मॉल, वायरसेस शो नो मेटाबॉलिज्म, ये उसकी फंक्शनिंग के साथ इंटरफेयर करते हैं, उसको बोलेंगे तू सेल वॉल मत बना, तू प्रोटीन सिंथेसिस मत करिए, बैक्टीरियोस्टैटिक होते हैं या बैक्टीरियोसाइडल होते हैं, राइट? उसको बोलेंगे भाई तू प्रोटीन मत बना। गाइस एम आई ऑडिबल विजिबल, मैं दिखाई सुनाई दे रही हूं? हाँ भाई तू प्रोटीन मत बना, राइट? यार वो तो जिंदा ही नहीं है, वो तो मेटाबॉलाइज ही नहीं कर रहा, क्या सुनेगा इनकी। चलो 18th, ट्वेंटी फोर आवर, अरे ये कितना इजी क्वेश्चन है। चलिए चलिए, वाह मेलेटोनिन, ये बच्चे जो है ना ये पता नहीं कहां सो के सो रहे हैं। मेलेटोनिन, एड्रिनलिन, नॉरएड्रिनलिन, फाइट और फ्लाइट नहीं कराना, प्रोलैक्टिन प्रोडक्शन ऑफ मिल्क नहीं करवाना, कैल्सिटोनिन, थायरोकैल्सिटोनिन, कैल्शियम को नहीं हिलाना, मेलेटोनिन, स्लीप वेक साइकिल। 19th क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन, प्लीज स्पीड अप, कम ऑन किड्स। क्या ये सच्ची मुच्ची एम्स के क्वेश्चन है? नहीं बेटा, ये झूठी मुठी एम्स के क्वेश्चन है। व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट रिगार्डिंग द बैंड रीजन ऑफ पॉलीथीन क्रोमोसोम्स, जॉइंट क्रोमोसोम्स?
इसे कहते हैं हंग पार्लियामेंट. हंग पार्लियामेंट, यस. एम्स का क्वेश्चन है, ट्रस्ट एम्स टू डू समथिंग. Which of the following is incorrect regarding the band region? What are polyteen chromosomes? Polyteen are giant chromosomes. Giant chromosomes of salivary glands of Drosophila, Melanogaster. I repeat, what are polyteen chromosomes? Polyteen chromosomes are giant chromosomes of the salivary gland of Drosophila, Melanogaster, because of endomitosis. That means cell divide होता रहता है. 1 से 2, 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16. But cell divide नहीं होता है, which is referred to as the polyteen chromosomes or giant chromosomes. They are found in the salivary glands of Drosophila melanogaster. Absorb ultraviolet radiation, which is the following statement is incorrect. Chromonemata is tightly packed, stain intensely with basic. Fuel gen negative nahi, fuel gen positive. Fuel gen ek dye hoti hai. Right, Tara ji? Main aapki bestie hu, chalo maan lete. Aap padhai pe dhyan de do, to main sabki bestie ban jaungi. Chaliye. Correct hormonal sequence in case of menstruation as. What is the correct hormonal sequence? Correct hormonal sequence. Estrogen, follicle stimulating hormone, progesterone. Estrogen, progesterone, follicle stimulating hormone. Pehle FSH, progesterone, estrogen. Ya FSH, estrogen, progesterone. Batao chalo. फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, उसकी वजह से ओवरी डेवलप होगी, उसकी वजह से ओव्यूलेशन होगा, फाइनली एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरॉन बनेगा, प्रोजेस्टेरॉन मेंटेन होगा तो मेंस्ट्रुएशन नहीं होगा, प्रोजेस्टेरॉन की वैल्यू कम होगी तो मेंस्ट्रुएशन हो जाएगा. क्वेश्चन नंबर 21, सिर्फ 9 क्वेश्चन बचे हैं, स्पीड बढ़ाइए नालायको. नोड ऑफ रणवीर कहां होते हैं? चलो कम ऑन किड्स, यू कैन डू बेटर, यू वेरी गुड यार नालायका. तो मैं आपको ऐसे बोलती हूँ, यू ऑल्सो नो हाउ मच आई केयर फॉर यू, है ना बच्चों. चलिए, अरे नाइस. Those of Ranveer occur where myelin sheath is discontinuous. Myelin, जहाँ insulation नहीं होगा, non-insulation, वो छोटी छोटी जगह जहाँ salpetri conduction होता है, उसको कहते हैं node of Ranveer. ठीक है जी? Perfect. 22. Old age में joints नहीं चलते. क्यों नहीं चलते? Decrease in synovial fluid which makes them non-flexible. Membrane kharab ho jati hai, synovial fluid kam ho jata hai. Excellent guys, this is great. 23, last 7 questions. Urea kaha synthesize hota hai? Urea synthesizes kidney, urea cycle enzymes are located inside mitochondria, urea synthesizes lysosomes, uric acid is starting point. What is true of urea biosynthesis? Urea cycle enzymes are located inside mitochondria. Urea is synthesized in the liver. It is synthesized in the liver, it is excreted out through the kidney. राइट 40 मिनट्स में आपने बहुत अच्छे अच्छे सवाल किए. 24th क्वेश्चन करिए अभी. Which one of the following generally acts as an antagonistic to gibberellin? आपको पता है जिबरलिन एक्सेसिवली टॉल हाइट बढ़वाता है, बोल्टिंग करवाता है, रोजेट फॉर्मेशन हटवाता है और बोल्टिंग करवाता है.
अरे एब्सिसिक एसिड एंटागोनिस्टिक वो तो रोक ही देगा. 25. चलिए फोटोलाइसिस ऑफ वाटर कहा एंटागोनिस्टिक मींस अगेंस्ट बेटा अगेंस्ट. इन ब्रुकलिन एल्गी फोटोसिस्टम 2 कंटेन्स इंपॉर्टेंट पिगमेंट कंसर्न विद फोटोलाइसिस ऑफ वाटर. टाइम अप हो गए हैं. अरे यार इन ब्लू ग्रीन एल्गी फोटोसिस्टम 2 कंटेन्स इंपॉर्टेंट पिगमेंट कंसर्न विद फोटोलाइसिस ऑफ वाटर. फाइकोसाइनिन साइनोस ब्लू साइनोटिक बेबी ब्लू थोड़ा तो जो है यूज करने के लिए है बचा के क्यों रखोगे राइट किराए पे दिया है ले लो तुम किसी जेई वाले को किराए पे दिया है किसी दूसरे नीट वाले को किराए पे दिया है वापस ले लो किराए पे मत दो. साइनो ब्लू ग्रीन मुझे लगा कुछ तो यूज करोगे. चलो 26th क्वेश्चन होम्योस्टेसिस ब्लड शुगर लेवल का होम्योस्टैटिक कंट्रोल करना है बताइए. Hypothalamus and islets of Langerhans. Islets of Langerhans क्या होते हैं? Pancreas, alpha cells. Alpha cells क्या secrete करते हैं? Insulin. Beta cells, glucagon, insulin. Decreases blood sugar. Glucagon increases blood sugar. Alpha cells, glucagon. Beta cells, insulin. Yes or no? Yes. And what do they secrete? Beta cells of islets of Langerhans, insulin. Alpha cells, glucagon. What do they do? Insulin decreases blood sugar. Glucagon increases blood sugar. Insulin causes इंसुलिन क्या करेगा आपका ग्लूकोज को डिक्रीज ग्लूकोज टू ग्लाइकोजन ग्लाइकोजेनेसिस और ग्लूकागॉन क्या करेगा ग्लाइकोजन टू ग्लूकोज ग्लाइकोजिनोलाइसिस. चलिए राइट सो वी आर ऑन 27 क्वेश्चन करिए देन आई वांट टू शो यू समथिंग. चलिए स्पीड अप. Is this not the same question? Yes, is it not the same question? Let's see. मैं हमेशा लास्ट के तीन क्वेश्चंस में एक सेम क्वेश्चन डाल रही हूँ पिछले तीन चार दिन से आपने देखा होगा. फिर भी कुछ बच्चे होंगे देखना क्लास में ध्यान नहीं देते. अरे वाह यस सोमैटोस्टैटिक डेल्टा सेल्स. चलिए एक दो चीजें आपको दिखानी है बिफोर वी एक्चुअली मूव अहेड मेरे प्यारे चुन्नू मुन्नू टुन्नू पुन्नू राइट. ये देखिए तो ये तो आपको पता है फुली लेवल रिवाइज करवा रही हूं मैं आपको. ये भी पता है एनसीईआरटी की सीरीज स्टार्ट कर रही हूं मैं. आज मैंने उसका पोस्टर भी डाला था. ये तो स्टडी विद मी कर रहे हैं. ये देखिए राइट एवरी लाइन ऑफ एनसीईआरटी के मैं क्वेश्चन बनाऊंगी. एनसीईआरटी के एनसीईआरटी बुक यहां होंगे और लाइन टू लाइन आई विल ट्राई एंड मेक क्वेश्चंस फॉर ईच वन ऑफ यू. दैट्स माय प्रॉमिस टू यू गाइस. पर गाइस एक चीज आप सुन लो अब से ना मेहनत शुरू कर दो. बस क्या शुरू कर दो खूब मेहनत. इतनी मेहनत की मतलब यार एकदम नेक्स्ट लेवल बहुत ज्यादा मेहनत शुरू कर दो बेटा. तो बेटा ये देखो ये तो चलो आप अपना खुद का स्केड्यूल बनाओ ना. अगर किसी इंस्टीट्यूट जा रहे हो हमारे पास आ रहे हो स्केड्यूल बन जाएगा वरना मेक योर ओन स्केड्यूल. अपना खुद का स्केड्यूल बनाइए रात दिन मेहनत कीजिए अपना मतलब किलर डेडली स्केड्यूल. पीसीबी डे वाइज नॉट इवन अ डे टू वे. संडे को टेस्ट दीजिए सैटरडे को टेस्ट दीजिए सैटरडे संडे टेस्टिंग सैटरडे रिविजन कीजिए संडे अपना टेस्ट के लिए लगाइए राइट एवरीवन. मतलब आपको देखो संडे अपने टेस्ट दीजिए फिर आप आ जाइए इधर राइट ऐसे जैसे अपने टेस्ट टेस्ट बाय टेस्ट और फिर उन टेस्ट को रिवाइज भी करते चलिए.
जो टेस्ट आप देखते जा रहे हो उनको रिवाइज करते चलिए, हफ्ते दो तीन दिन बाद उन टेस्ट को एक बार दोबारा देखिए कि क्या मिस्टेक्स करी थी आप लोगों ने, राइट। मेक श्योर आप अपने डाउट्स पूछ रहे हैं, अपने डाउट्स सॉल्व करवा रहे हैं, अच्छे से पढ़ रहे हैं, राइट। प्लीज दिस इज द लास्ट टाइम दैट यू हैव डाउनलोड नोट्स। आपको वेदांतु बायोटॉनिक का पीडीएफ डेटा शीट मिल जाएगा, आपको वहां से नोट्स मिल जाएंगे, राइट। फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के टेस्ट को दीजिए, एनालाइज कीजिए, पता लगाइए मिस्टेक कहां हो रही है। मैं आपको बता देती हूँ आपको पीडीएफ डेटा शीट कहां मिल जाएगा, फुल क्रॉश इट क्रैश कोर्स का पीडीएफ डेटा शीट आपको मिल जाएगा। यहां जाइए और ये देखिए, आपको ये रहा आपका पीडीएफ डेटा शीट, राइट। आपको दिख रहा है आपका पीडीएफ डेटा शीट, ये देखिए आपका पूरा लेट्स क्रश इट क्रैश कोर्स का मेंटी का डेटा शीट भी मैं यहां पर ऐड करवाने वाली हूं। सो आपको यहां पर पूरे का पूरा पीडीएफ डेटा शीट मिल जाएगा। बोल सॉन्ग बहुत कूल है, सुन लीजिएगा कभी। और इधर आ जाइए आप, कहां गया, अरे ये क्या हो गया, हाँ ये रहा। ये मैंने आपको एक बड़ी अमेजिंग चीज बतानी, कहां गया ये रहा आस्क मी एनीथिंग का फॉर्म, ये रहा, भर लीजिएगा आस्क मी एनीथिंग का फॉर्म। प्लीज मेक श्योर आस्क मी एनीथिंग का फॉर्म, मैंने वैसे तो क्लोज कर दिया इसको, आई विल ओपन इट अप फॉर वन मोर डे फॉर टुमारो। मेरे को इतने सारे क्वेश्चंस यहां से मिल चुके हैं, वो सारे क्वेश्चंस आपको जो भी प्रॉब्लम है प्लीज मेक श्योर आप आस्क मी एनीथिंग से पूछ लीजिए। और ये लास्ट बट नॉट द लीस्ट, ये रहा बेटा सीबीएसई और ट्वेल्थ का क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लो ताकि पढ़ाई एकदम नेक्स्ट लेवल एपिक हो जाए। इसमें क्या क्या है मैंने आपको बता दिया, 340 hours, 1300 rupees महीना, डोंट मिस इट। इधर क्लिक करो बाय नाउ पे और वीडी नीट 21 पे चले जाओ। सिर्फ क्रैश कोर्स वाले एक दो दिन रुक जाओ, मैं आपके लिए बहुत अमेजिंग क्रैश कोर्स ला रही हूं, पर बोर्ड एंड नीट के लिए दिस इज एपिक। और अब आ जाइए लास्ट फ्यू क्वेश्चंस पर। उप्स, चलिए 28th क्वेश्चन SVM का मैं आपको दे दूंगी बेटा, स्टडी विद मी का एक क्वेश्चन पेपर का पीडीएफ भी दे दूंगी। डोमेस्टिक सीवेज इन लार्ज सिटीज के साथ क्या करते हैं, हैज हाई बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड एज इट कंटेन्स बोथ एरोबिक एंड एनारोबिक बैक्टीरिया, इज प्रोसेस्ड बाय एरोबिक एंड देन एनारोबिक बैक्टीरिया, इन सेकेंडरी ट्रीटमेंट ऑफ सीवेज, when treated in STPs does not really require the aeration steps, has very high amount of suspended solids and dissolved salts, is processed by aerobic and then anaerobic sludge digester, right beta। main marathon lekar aa rahi hu KVPY ki, please aap mere pe faith rakhiye, main KVPY ki marathon lekar aa rahi hu, right। KVPY ki marathon la rahi hu aap logon ke liye, I'm bringing marathon of KVPY, short lived। इम्यूनिटी को क्या कहते हैं, सेलुलर इननेट नॉन स्पेसिफिक एक्टिव पैसिव जो मदर से फिटनेस आ रहे हैं, आई एम ब्रिंगिंग यू अ मैराथन ऑफ केवीपीवाई। अब सारी इंफॉर्मेशन उबलवा लोगे यहीं पे, यस मदर टू फीटस, हाउ कैन इट बी एक्टिव, एक्टिव तब होती है जो बॉडी खुद बनाती है, तब एक्टिव कहलाती है। इननेट नॉन स्पेसिफिक, इननेट इज इनबॉर्न, द चाइल्ड इज नॉट बॉर्न, द मदर इज गिविंग द चाइल्ड। लास्ट क्वेश्चन फॉर द डे, एंड गाइस मेक श्योर दैट यू हैव अटेंडेड द सेशन, टुमारो मॉर्निंग का सेशन भी आप अटेंड कर रहे हैं, मेक श्योर दैट यू आर लाइकिंग शेयरिंग सब्सक्राइबिंग। सेम क्वेश्चन आस्क्ड अगेन, मैंने आपको बोला लास्ट तीन क्वेश्चंस में हमेशा दो या तीन क्वेश्चंस रिपीटेड होंगे, देखने के लिए कि आप सेशन में कितनी मेहनत कर रहे हो, कितने ध्यान से सेशन को सुन रहे हो, कितनी मेहनत कर रहे हो, बताओ। पिछली बार हम पार्लियामेंट था, मच बेटर, दैट मींस यू पेड अटेंशन। राहुल मिश्रा जी वियोला, क्षितिज आपको टी शर्ट पहुंच चुकी होगी बेटा, अभी तक मैंने कुरियर किए बहुत दिन हो गए। मेघा जन्वी प्रिया वियोला, वियोला हाउ कम टू टू सेजल थवन प्रीत आनंद, प्राउडली इंडियन ऑसम प्रीत फ्रॉम गाजियाबाद, है ना प्रीत। पवन जी वेल डन अपूर्वा, वेरी वेल डन। राहुल मिश्रा आई एम सो प्राउड ऑफ यू, डूइंग फैबुलसली वेल, बहुत बढ़िया।
कल सुबह मॉक टेस्ट पेपर दी ऑल इंडिया नीट टेस्ट सीरीज किसी ने भी मिस नहीं करना है. आई एम गोइंग टू सी यू शार्प एट 9 AM इन द मॉर्निंग, शार्प एट 9 o'clock. सी यू, बाय बाय, टेक केयर, सी यू गाइस. डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. डोंट फॉरगेट टू बिकम अ पार्ट ऑफ वी बायोटॉनिक. ईच वन ऑफ यू हिट द लाइक बटन, सब्सक्राइब बटन, बेल आइकन राइट नाउ so that you don't miss out on any updates from the channel. Bye kids! जाने से पहले एक लाइक, जाने से पहले अपना कमेंट सेक्शन में मुझे रैंक बताइए और कितना इंप्रूवमेंट हो रहा है आपके टेस्ट में, पिछली बार कितना था, इस बार कितना था. Write it down, send it to me on Telegram या अभी write it down. Bye guys!